हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आप लोगों को बता दूं, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है आप लोगों के लिए, क्योंकि जेकेएसएसबी ने आप लोगों ने देखा टाइपिंग टेस्ट के लिए जो एक एग्ज़ाम का अगर हम बात करें, एग्ज़ाम डेट्स जो है वो आउट कर दी हैं और कहा भी गया है कि 3 महीने ये आपके एग्ज़ाम चलेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रेटजी में चेंज है। हम लोगों ने पहले आप लोगों को पिछले 10-15 दिन में कहा था कि आप लोग सिर्फ टाइपिंग पे ध्यान दें, लेकिन अब यहाँ पे स्ट्रेटजी में चेंज क्या है, जिन लोगों का पेपर सेकंड भी है, आप लोगों को क्लियर होना चाहिए ये चीज़ कि टाइपिंग टेस्ट सिर्फ 20 नंबर का है, 80 मार्क्स का आपका पेपर सेकंड होगा। तो अब जिनका एग्ज़ाम नवंबर 20 के बाद है, आप लोग क्या करें, आप लोग इस एग्ज़ाम के लिए भी तैयारी करें, क्योंकि अगर आप लोगों की स्पीड 45-50 क्रॉस कर रही है, पेपर का लेवल इतना जो पैराग्राफ दे रहे हैं वो इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, तो अब टाइम आपको वेस्ट नहीं करना है। वैकेंसीज काफ़ी ज़्यादा हैं और साथ ही साथ आपको बता दूं, अगर आप अब सही टाइम है कि अगर आप लोग सेक्शन पूरी कवर करते हैं तो उसके एमसीक्यूज लगाना शुरू कर दीजिए, सेक्शनल टेस्ट और साथ ही साथ जो आप लोगों के मॉक टेस्ट है वो। रीज़न क्या है, मान लीजिए अगर पहले सिर्फ 20,000 बच्चा ही अगर आपका कंपटीशन होना था, इन इस टाइम गैप के बाद अब ये कंपटीशन ज़रूर बढ़ेगा आपके रिटर्न एग्जाम में, जो कि मेजॉरिटी इस समय वेटेज रखता है। अब यहाँ पे एक और चीज़, बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि 30% डिस्काउंट पे उनको कब ये सेल वापस मिलेगी, तो आपको बता दूं ये सिर्फ 3 दिन के लिए वापस आई है और सही टाइम है। आप लोग चाहें तो आप लोग ले सकते हैं। जूनियर असिस्टेंट का भी आपको यहाँ पे सारे मॉक टेस्ट नोट्स और डिटेल में ही अगर हम बात करें, जो सेक्शनल टेस्ट होते हैं वो सब मिल जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पे मैंने अभी थोड़े दिन पहले आपको कहा था, जो बच्चे फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का लेट स्टार्ट कर रहे हैं, आप लोगों को ये वीडियो लेक्चर जो ऑलीबोर्ड की टीम के द्वारा बनाया गया, जिसमें एक सारा सिमेट्रिकल वे में आपको सब मिल जाएगा, तो ये भी आपको 30% डिस्काउंट में तकरीबन कोई 1100 या 1200 रुपये में वीडियो लेक्चर, नोट्स, सेक्शनल टेस्ट और मॉक टेस्ट सब मिल जाएगा। तो अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो ये आप लोग ले सकते हैं, कोड यूज़ कर लीजिएगा वेन। तो अभी आप लोग जो आवाज़ सुनेंगे वो होगी शोहिब सर की। आज का सेशन इंपॉर्टेंट है क्योंकि सिर्फ स्पीड ही नहीं, आपको एक्यूरेसी भी चाहिए एग्जाम में। और जो भी लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। तो अब जो आप आवाज़ सुनेंगे वो होगी शोएब सर की। ओके गाइस, मेहनत करते रहो। अब एग्जाम्स आपके टाइम पे हैं तो अपना एफर्ट भी अब आप लोगों को उसी तरीके से करना होगा। हेलो एवरीवन, कैसे हैं हम सब लोग। वेलकम यू टू ट्रिपल एस, दिस इज शोएब। गाइस, हम हमारी डाउट क्लासेस को कंटिन्यू करते हुए आज हम बात करेंगे कि हम हमारी एक्यूरेसी को किस तरह से मेंटेन रख सकते हैं। ठीक है, एक्यूरेसी को मेंटेन रखने के लिए कौन से फैक्टर रिस्पॉन्सिबल रहते हैं, उन सब फैक्टर्स पे हम बात करेंगे और मैं आपके साथ आज यहाँ पे डिटेल में बात करूंगा, इसलिए मैं इस टॉपिक पे सेपरेट वीडियो लेके आया हूँ। ठीक है, तो कहीं पे भी आप वीडियो स्किप नहीं करना, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी आज की। तो सेशन आपको आज का कैसा लगेगा आप प्लीज़ लाइक करके बताएं। क्लियर। तो गाइज, यहाँ पे सबसे पहले आपको किस चीज़ का पता होना चाहिए कि जब भी आप टाइपिंग करते हैं आपको कंसंट्रेशन पे ध्यान देना होगा। ठीक है, तो आप क्या करें, बहुत ज़्यादा कंसंट्रेट करके टाइप करें। ठीक है, अगर आप बहुत ज़्यादा कंसंट्रेट करके टाइप करते हो उससे क्या होगा, कीबोर्ड की इमेज आपके माइंड में रहेगी। ठीक है, कीबोर्ड की इमेज माइंड में रखने से क्या होता है कि जब भी हम किसी लेटर, एक लेटर को अगर लिख लेंगे, जैसे मैंने आपको बताया था, अगर जैसे डाउट का आप डी लिख लेते हो तो ओ की लोकेशन आपके कीबोर्ड पे कहाँ पे है ये आपका माइंड आपको एडवांस में बता देगा, अगर आप बहुत ज़्यादा कंसंट्रेट करके टाइप कर रहे हो। ओके, तो उससे क्या होगा, हम किसी गलत की को स्ट्राइक नहीं करेंगे, हमें बैक स्पेस की लेने की जरूरत नहीं है। हमने जिस की को स्ट्राइक किया वो वही की है जिस की को हमें टाइप करना था, जो पैराग्राफ में हमें दिया हुआ था। ठीक है, इसलिए कंसंट्रेशन ज़्यादा रख के टाइप करें, उससे क्या होगा, आपकी एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा अच्छी आएगी। तो ऑटोमेटिकली जो आपकी स्पीड है वो भी अच्छी आएगी, क्योंकि बैक स्पेस की यूज़ नहीं होगी। ठीक है, तो जो की स्ट्रोक्स होंगे वो बैक स्पेस की से कम होंगे। तो अगर बैक स्पेस की से जो आपके की स्ट्रोक्स हैं वो कम होंगे तो उसके अगेंस्ट आप क्या लिख रहे हो, वो कैरेक्टर्स लिख रहे हो जो आपको पैराग्राफ में पूछे गए। तो अगर आप वो कैरेक्टर्स लिख रहे हो जो पैराग्राफ में पूछे गए तो उससे क्या होगा, आपकी जो स्पीड है वो भी अच्छी आएगी। ठीक है, तो मैं अगर एक्यूरेसी का बता रहा हूँ, अगर आप इन चीज़ों पे ध्यान देते हो तो आपकी स्पीड भी ऑटोमेटिकली अच्छी ही आएगी। ठीक है, तो सबसे पहले मैंने आपको बताया आपको कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा अच्छा रखना है अपना। उसके बाद गाइज आपको किन चीज़ों का पता होना चाहिए, आपको टाइपिंग कंसेप्ट्स पता होने चाहिए। ठीक है, तो कौन सा जैसा टाइपिंग कंसेप्ट है, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए टच टाइपिंग का। ठीक है, आपको टच टाइपिंग का पता होना चाहिए। टच टाइपिंग हमें कंसेप्ट क्या सिखाता है, टच टाइपिंग हमें ये सिखाता है कि हमें कीबोर्ड पे बिना देखे टाइप करना है। ठीक है, हमें बिना देखे कीबोर्ड पे टाइप करना है, हमें हमारे कीबोर्ड की इमेज अपने माइंड में रखनी है और पैराग्राफ पे देख के टाइप करना है। ठीक है, तो जो पैराग्राफ होगा अगर हम उस पर देख के टाइप करेंगे तो उससे क्या होगा, जो हमारी एक्यूरेसी है वो भी ऑटोमेटिकली अच्छी आने लगेगी। क्लियर गाइज। उसके बाद अक्सर आपने देखा होगा लोग क्या करते हैं, पैक टाइपिंग करते हैं।
ठीक है। पैक टाइपिंग का ये कंसेप्ट क्या है कि जो हम 2 फिंगर्स के साथ टाइप करते रहते हैं ना, तो इससे तो कुछ भी फायदा होने वाला नहीं है, ये तो टाइपिंग स्किल्स में आ ही नहीं रहा है, ठीक है। तो इसलिए आप पैक टाइपिंग भी अवॉइड करेंगे और टच टाइपिंग के साथ आप टाइपिंग करेंगे, बिना देखे कीबोर्ड पे टाइप करेंगे, ठीक है। आपको कंसंट्रेशन ज़्यादा रख के टाइप करना है। उसके बाद आपको टाइपिंग स्किल्स के साथ टाइप करना है। टाइपिंग स्किल्स का मतलब क्या हो गया, आपको 10 फिंगर्स का यूज़ करना है, ठीक है। अगर आप 10 फिंगर्स के साथ टाइप करते हो, उससे क्या होगा, आपकी एक्यूरेसी ऑटोमेटिकली डे बाय डे अच्छी आएगी, ठीक है। उसके बाद गाइज एक और क्वेरी थी, और ये भी मैं चाहता हूँ कि आपको ये पता होना चाहिए, मैं खुद से भी ये चाहता हूँ कि आपको इस चीज़ का पता होना चाहिए। जैसे अगर आप पैराग्राफ टाइप कर रहे हो, ठीक है, इसका एक्यूरेसी में भी काफ़ी अच्छा रोल है, इसलिए मैंने सोचा मैं आपको यहाँ पे भी बता दूँ, और आप अगर आपको कहीं पे डाउट है इस चीज़ का तो आपको वो भी क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अगर आप कोई पैराग्राफ टाइप कर रहे हो, आपके सामने मॉनिटर पे ये पैराग्राफ होगा, क्लियर, और नीचे कर्सर होगा जहाँ पे जो वर्ड आप टाइप करेंगे वो अपीयर होता रहेगा। अब डाउट ये रहता है, ठीक है, तो क्या हम पैराग्राफ को देखें कि हम नीचे कर्सर पे देखें, ठीक है, जहाँ पे हम जो टाइप कर रहे होंगे वो वर्ड अपीयर हो रहा होगा, हम वहाँ पे देखें या पैराग्राफ को देखें ऊपर। इसके लिए मैं आपको बता दूं, आपने क्या करना है, आपने एक कंसेप्ट जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था, यहाँ पे मैं आपको वहाँ वो कंसेप्ट रिवाइज करवा देता हूँ, उस कंसेप्ट को आपने फॉलो करना है, ठीक है। वो कंसेप्ट क्या है कि एक पैराग्राफ में कुछ वर्ड्स होते हैं जो यूनिक होते हैं, और कुछ वर्ड्स होते हैं जिनके साथ हम फैमिलियर होते हैं, ठीक है। एक होते हैं यूनिक वर्ड्स होते हैं और फैमिलियर वर्ड्स होते हैं। जब आप पैराग्राफ पे कब देखोगे, जब आप फैमिलियर वर्ड्स को टाइप कर रहे होंगे, ठीक है, तब आप क्या करें, आप पैराग्राफ पे देखें। जब आपको यूनिक वर्ड्स लिखने पड़ेंगे तो आप कहाँ पे देखें, आप कर्सर पे देख लें, ठीक है। अब आपको खुद ही पता चल गया होगा कि एक्यूरेसी में इसका कितना ज़्यादा पार्ट प्ले कर रहा है ये, अगर हम इस कंसेप्ट को फॉलो करते हैं। कैसे, अगर हम यूनिक वर्ड्स के लिए कर्सर पे देख रहे हैं, इसका मतलब जहाँ पे हम गलत टाइप कर सकते थे वहाँ पे अब हम देख के टाइप कर रहे हैं, ठीक है। अब हम क्या लिख रहे हैं, उस चीज़ को हम कंसंट्रेट कर रहे हैं, पूरा उसको हम देख रहे हैं। अगर हमसे कोई गलती हो जाती है हम बैक स्पेस की यूज़ कर लेंगे, और अगर हम यूनिक वर्ड्स के लिए कर्सर पे नहीं देखेंगे, हम पैराग्राफ पे देखते रहेंगे, हो सकता है हम स्पेस यूज़ कर ले, बाद में हमें पता चले हमने क्या वहाँ पे गलत लिखा था, तो फिर तो करेक्शन नहीं हो सकती ना। ये आपको पता है, ये सॉफ्टवेयर का फीचर होता है, स्पेस यूज़ करने के बाद ऑलरेडी रिटर्न वर्ड में किसी भी तरह की आप करेक्शन नहीं कर सकते, ठीक है। इसलिए मैंने आपको यहाँ पे क्या बताया, जब आप यूनिक वर्ड्स को लिखोगे आप क्या करो, आप कर्सर पे देखो, ठीक है, जहाँ पे आपका कर्सर होगा, जहाँ पे आप जो वर्ड लिख रहे होंगे वो अपीयर होता रहेगा, तो आप वहाँ कर्सर पे देखें। और अगर आप वहाँ पे आपको लग रहा है कि आपने गलत की स्ट्राइक कर दी, तो आप बैकस्पेस की ले लें, आप उस यूनिक वर्ड को ठीक कर सकते हैं। तो ऑटोमेटिकली लास्ट पे जब ये सारे आपके वर्ड्स क्लब होते रहेंगे तो ये आपकी एक्यूरेसी में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, तो आपकी एक्यूरेसी अच्छी आएगी। आई होप आई एम क्लियर, और आई होप आपको समझ आ गई होगी, ठीक है। तो आपको ज़्यादा कम्प्लेक्स नहीं करना है, खुद को अपने कम्प्लेक्स यहाँ पे नहीं बनाना है चीज़ों को। आपको सिंपल मैंने ये बताया, जब आप यूनिक वर्ड्स को लिखोगे आपको क्या करना है, आपको कर्सर पे देखना है, और जब आप फैमिलियर वर्ड्स को लिखोगे आपको पैराग्राफ पे ही देखना है, आपको कर्सर पे देखने की ज़रूरत नहीं है। क्लियर, यहाँ पे मैं आपको यही बता रहा था। अगर आप यूनिक वर्ड्स को देखोगे तो उससे क्या होगा, आपकी एक्यूरेसी ऑटोमेटिकली अच्छी आएगी, क्योंकि अगर आप गलत की स्ट्राइक कर चुके हैं तो आप बैक स्पेस की ले सकते हैं, ठीक है, स्पेस यूज़ करने से पहले। क्लियर। सर सेकंड आपको मैंने ये भी क्लियर कर दिया कि आपको टाइपिंग कंसेप्ट्स का पता होना चाहिए। उसके बाद थर्ड आपको क्या करना है, अक्सर आपने देखा होगा फास्ट टाइप करने के चक्करों में हम हमारी एक्यूरेसी को कम ले आते हैं, ठीक है। आपने किस कंसेप्ट के साथ चलना है कि आपकी एक्यूरेसी कम ना आए, आपने क्या करना है, आपने बैलेंस चलना है, ठीक है। आपने बैलेंस वे में चलना है, उससे क्या होगा, आपकी एक्यूरेसी मेंटेन रहेगी। अब बैलेंस वे से हम कैसे चल सकते हैं, ठीक है। आपने ना तो ज़्यादा फास्ट लिखना है ना तो ज़्यादा स्लो लिखना है, ठीक है। अब हमें ये कैसे पता चलेगा, इसके लिए भी वही कंसेप्ट आता है जो मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि एक पैराग्राफ में 2 टाइप्स के वर्ड होते हैं, एक होते हैं यूनिक वर्ड्स, एक होते हैं फैमिलियर वर्ड्स, ठीक है। ये कंसेप्ट हर जगह अप्लाई होता है, बस यहाँ पे आपको चीज़ें खुद से पता करनी थी तो मैं आपकी हेल्प करके मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ पे इन चीज़ों को अच्छे से देखें और इम्प्लीमेंट करें अपनी प्रैक्टिस में, ठीक है। आप बैलेंस कैसे चलोगे, जब आप यूनिक वर्ड्स को टाइप करते हो तो आप क्या करो, आप स्लो टाइप करो। क्लियर। स्लो कैसे टाइप करोगे, एक तो कर्सर पे देख के टाइप करो। जब आप कर्सर पे देख के टाइप करोगे हो सकता है कि आप फिर भी थोड़ा सा
अच्छा फास्ट ही टाइप कर लें। तो यहाँ पे थोड़ा ध्यान आपको ज़्यादा रखना होगा, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जब भी आप क्या करेंगे, बैलेंस वे में चलेंगे तो उससे भी आपकी एक्यूरेसी अच्छी आएगी। और जब आप यूनिक वर्ड्स को टाइप करेंगे तो आप करें थोड़ा सा स्लो टाइप, और जब आप फैमिलियर वर्ड्स को टाइप करेंगे तो आप फास्ट कर सकते हैं। अननेसेसरली सारे वर्ड्स को फास्ट लिखने के चक्करों में अपनी एक्यूरेसी को कम ना ले आएं, ठीक है। सिर्फ उन्हीं वर्ड्स को फास्ट लिखें जिनकी स्पेलिंग आपको ऑलरेडी आती है। जिनकी स्पेलिंग आपको नहीं आती है, जिन वर्ड्स के साथ आप फैमिलियर नहीं हो, उन वर्ड्स को स्लो लिखें। तो ऑटोमेटिकली जो आपकी एक्यूरेसी है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी आएगी, ठीक है। ना ही इसमें ज़्यादा हम फास्ट गए, ना ही हम ज़्यादा स्लो गए, हम बैलेंस वे में चल रहे हैं। इस कंसेप्ट के साथ अगर आप टाइप कर रहे हो तो आपकी एक्यूरेसी भी मेंटेन रहेगी, ठीक है, इवन बहुत ज़्यादा अच्छी आएगी, ठीक है। आपको यहाँ पे ये चीज़ भी क्लियर होगी कि आपको बैलेंस वे में चलना है, ठीक है। यूनिक वर्ड्स को करना है आपने स्लो टाइप, और फैमिलियर वर्ड्स को करना है आपने फास्ट टाइप, ठीक है। और जब आप यूनिक वर्ड्स को टाइप करोगे आप कर्सर पे देख के टाइप करोगे, ठीक है। तो अगर आपको लगेगा कि आपने गलत की को स्ट्राइक कर लिया तो आप बैक स्पेस की ले सकते हो, क्लियर। अब नेक्स्ट आपको किस चीज़ पे ध्यान देना है। नेक्स्ट गाइज मैं बात करता हूँ बैक स्पेस की, ठीक है। बैक स्पेस की का आपने करना है जेन्युइन यूज़, क्लियर। अब बैक स्पेस की का जेन्युइन यूज़ क्या हो गया, ठीक है। इसके लिए भी वही कंसेप्ट हमारा फॉलो होता है, यूनिक वर्ड्स और फैमिलियर वर्ड्स का, ठीक है। अगर हम बैक स्पेस की को यूज़ करते हैं यूनिक वर्ड्स पे, ठीक है, तो ये हो जाता है बैक स्पेस की का जेन्युइन यूज़। अगर हम फैमिलियर वर्ड्स पे भी बैक स्पेस की को यूज़ कर रहे हैं तो ये हो जाता है नॉन जेन्युइन यूज़। इसलिए बैक स्पेस की को अगर हम जेन्युइन यूज़ कर रहे हैं तो हमारी एक्यूरेसी ऑटोमेटिकली बहुत ज़्यादा अच्छी आएगी, ठीक है। क्योंकि जिन वर्ड्स को हम गलत लिख सकते थे, जहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी थी कि हम वर्ड्स को गलत लिख सकते हैं, वहाँ पे हमने बैक स्पेस की लेके उन वर्ड्स को ठीक लिख लिया। तो अब मुझे बताओ, फैमिलियर वर्ड्स ने तो ठीक होना ही है क्योंकि उन वर्ड्स की स्पेलिंग तो हमें ऑलरेडी आती है, ठीक है। उन वर्ड्स को तो ठीक होना ही है। यूनिक वर्ड्स की प्रोबेबिलिटी थी कि हम इनको गलत लिख सकते थे, लेकिन हमने बैक स्पेस की लेके उन वर्ड्स को भी ठीक कर लिया। अब मुझे बताओ एक्यूरेसी कैसे कम आएगी? ऑब्वियसली नहीं आएगी, ठीक है। आपकी एक्यूरेसी अच्छी आएगी अगर आप बैक स्पेस की को जेन्युइन यूज करते हो, ओके। अब नेक्स्ट गाइस, आपको इस चीज़ का पता होना चाहिए कि स्टार्टिंग से ही आपको एक करेक्ट पोस्चर मेंटेन रखना है, ठीक है। आपको मैं अपनी हर वीडियो में कहता रहता था कि करेक्ट पोस्चर मेंटेन रखो, ठीक है। आप एक अपना सही बॉडी पोजीशन लेके टाइपिंग करो, चेयर टेबल लेके टाइपिंग करो। क्यों मैं कहता था? क्योंकि गाइस आपको स्टार्टिंग से ही क्या करना है, आपको इस पोजीशन में टाइप करनी है कि कहीं पे बीच में आके आपको कुछ नया अडॉप्ट ना करना पड़ जाए, ठीक है। अगर ऐसा होता है कि अगर आप 1 महीना टाइपिंग करते हो, आप चेयर टेबल लेके भी टाइपिंग करोगे और आप सोचोगे कि हमारा पोस्चर मेंटेन है, बट आप फिंगर और अपनी रिस्ट में गलती कर रहे होंगे। जैसे फिंगर आप कर्व में नहीं लेके जा रहे होंगे और रिस्ट से सपोर्ट ले रहे होंगे, जो कि दोनों चीज़ें नहीं करनी है। फिंगर आपको लेके जानी है कर्व में और रिस्ट से सपोर्ट नहीं लेनी है, ऐसा होता है ना। बट आप चेयर टेबल लेके सोचेंगे हमारा पोस्चर मेंटेन हो गया और ये दो चीज़ें स्टिल कर रहे होंगे। 1 महीना आप टाइपिंग कर रहे हैं, आपकी स्पीड भी थोड़ी बढ़ गई, कितनी आ गई? 40 वर्ड्स पर मिनट आ गई, ठीक है। एक्यूरेसी भी ठीक है, 90% प्लस आ रही है। बट कहीं पे जाके आपने स्टक होना है इन दो गलतियों की वजह से, मैं आपको बता दूं, ठीक है। अगर आप स्टार्टिंग से ही इन चीज़ों पे ध्यान नहीं देते हो, आप 2 महीने बाद आके आपको कोई बताता है कि फिंगर को कर्व में लेके जाना था यार, ठीक है। आपने क्या करना था? रिस्ट से सपोर्ट नहीं लेनी थी। रिस्ट से अगर आप सपोर्ट ले रहे हो तो नहीं लेनी थी। अगर आप रिस्ट से सपोर्ट नहीं लेते हो तो उससे क्या होगा, आपकी जो स्पीड है और इंक्रीज करेगी। अब आपने 2 महीने बाद इस चीज़ को अडॉप्ट कर लेना है, ठीक है। इस चीज़ को अडॉप्ट करने की कोशिश करोगे। अब आप क्या करोगे? आप फिंगर को कर्व में लेके जाओगे, रिस्ट से सपोर्ट नहीं लोगे, ठीक है। आपने 1 महीने बाद, यानी कि 40 वर्ड्स पर मिनट पे आप थे और आप 90% प्लस एक्यूरेसी पे थे। इतनी स्पीड और इतनी एक्यूरेसी के बाद अपने कुछ नया अडॉप्ट करने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है। अब मैं आपको बताऊं, इस नया अडॉप्ट करने की वजह से अब आपकी स्पीड भी कम आएगी और आपकी एक्यूरेसी भी कम आएगी। इसीलिए मैं आपको हमेशा कहता था फ्रॉम द स्टार्टिंग ही एक करेक्ट पोस्चर मेंटेन रखो, ताकि बीच में आपको कुछ नया अडॉप्ट ना करना पड़े, तो जिसकी वजह से हमारी एक्यूरेसी कम आना शुरू हो जाएगी। और कुछ टाइम के लिए, जब तक आप इस आदत के साथ ज़्यादा फैमिलियर नहीं हो जाते हो, तब तक आपकी एक्यूरेसी कम आएगी। जैसे ही आपकी बॉडी इस चीज़ को ज़्यादा अडॉप्ट कर लेगी, यूज टू हो जाएगी आपकी बॉडी, उसके बाद आपकी एक्यूरेसी अच्छी आना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको स्टार्टिंग से ही कहता था करेक्ट पोस्चर मेंटेन करो, ताकि आपको कहीं पे बीच में कुछ नया अडॉप्ट ना करना पड़े, ठीक है। तो यहाँ से आपने क्या सीखा
कि आपको अपनी बॉडी पोस्चर पे छोटी छोटी चीज़ों पे ध्यान देना है, ठीक है। एंड गाइस एक चीज़ मैं सबको इम्पोर्टेंट ये बता दूं, जैसा आप सबको पता ही है कि जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर और वेरियस अदर पोस्ट के लिए हमारे स्किल टेस्ट कंडक्ट हो रहे हैं, क्लियर। और जूनियर असिस्टेंट के लिए अभी तक कोई अपडेट नहीं है, बट चांसेस जो हमें ये लग रहे हैं वो यही है कि जूनियर असिस्टेंट के लिए 18 के बाद आपके स्किल टेस्ट कंडक्ट हो सकते हैं, ठीक है। अभी यही चांसेस लग रहे हैं, अभी तक हमें कोई भी अपडेट नहीं है जेकेएसएसबी की तरफ से, क्योंकि हम मान के चल सकते हैं 18 के बाद स्टार्ट हो रहे हैं, इसलिए हमारे स्किल टेस्ट बहुत पास हैं, कभी भी कंडक्ट हो सकते हैं। तो मैं आपको एक चीज़ में अलर्ट कर दूं, अभी कुछ नया अडॉप्ट मत करना, ठीक है। जैसा मैं आपको यहाँ पे करेक्ट पोस्चर बताता रहता हूँ ना, अभी जिस पोजीशन के साथ आप टाइपिंग कर रहे हो आप उसी पोजीशन के साथ टाइपिंग करें, क्योंकि अगर आप अभी कुछ नया अडॉप्ट करते हो, आपकी जितनी स्पीड और जितनी एक्यूरेसी आ रही है उससे भी जाओगे। जब तक आप इस हैबिट के साथ यूज टू होते ना, तो ये बहुत वक्त ले लेगा, ठीक है। तो उससे क्या होगा, आपका ये वाला टाइपिंग टेस्ट खराब हो जाएगा, आगे का ठीक हो जाएगा नो डाउट, लेकिन ये खराब हो जाएगा, ठीक है। इसलिए जिस पोजीशन के साथ आप टाइपिंग कर रहे हैं आप उसी पोजीशन के साथ अभी इस टेस्ट के लिए टाइपिंग करें। ये जो पोस्चर मेंटेन करने की मैं बातें करता रहता था, अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो ये आप ये टाइपिंग टेस्ट दे लें, उसके बाद जो आपके फर्दर फ्यूचर में जो टेस्ट होने, ठीक है, टाइपिंग टेस्ट होने, उनके लिए आपने अच्छा प्रिपेयर करना है खुद को। लेकिन अभी ये जो जूनियर असिस्टेंट के स्किल टेस्ट होने और जो जूनियर स्किल स्टेनोग्राफर के जिनके कल परसों जो एग्ज़ाम होंगे, आप कुछ नया प्लीज़ अडॉप्ट नहीं करना, क्योंकि आपको ये चीज़ें अफेक्ट करेंगी, ठीक है। स्लाइड स्लाइड सा चेंज भी ना कीबोर्ड में हमारी टाइपिंग पे अफेक्ट कर देता है, स्लाइड सा चेंज भी। अगर आप थोड़ा सा टिल्ट करके कीबोर्ड्स को प्रैक्टिस काफ़ी देर से करे जा रहे थे, ठीक है, तो अगर आप उस टिल्ट पोजीशन को चेंज करते हो ना, वो भी आपकी टाइपिंग में बहुत ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट डाल देगा आपकी। इसलिए जहाँ पे भी आप रह के प्रैक्टिस करते थे, अभी क्योंकि हमारा स्किल टेस्ट पास है इसलिए आप उसी पोजीशन में प्रैक्टिस करें, कुछ नया अडॉप्ट मत करना, ठीक है। ये मैंने आपको इन टेस्ट के लिए बता दिया। बाकी जो आपके फ्यूचर में टेस्ट होने ना, इन टेस्ट को देने के बाद ये इन वीडियोस को रिलीजियसली फॉलो करना है आपने, ठीक है। जो जो यहाँ पे छोटी छोटी बातें बताई गई हैं वो आपने बहुत अच्छी तरीके से फॉलो करनी है, ताकि जो आपके फ्यूचर के टेस्ट हैं वो बहुत अच्छे से हो जाए और आपकी जो स्पीड है वो कभी भी स्टक नहीं होगी अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करते हो। स्पीड स्टक होने के रीजन ही यही होते हैं, क्लियर। आप ढूंढते फिरते हो रीजन के, रीजन क्या, बेसिकली रीजन कुछ नहीं होता है, सबसे बेसिक रीजन होता है बॉडी पोजीशन का, और बॉडी पोजीशन में भी छोटी छोटी चीज़ों का। जैसे आपकी जो बाजू है वो कैसी है, 90 डिग्री से 100 डिग्री तक का एंगल बना रही है या नहीं बना रही है, ठीक है। आपकी जो लेग्स है वो अकॉर्डिंग टू चेयर है या नहीं है, ये छोटी छोटी चीज़ें, फिंगर कर्व में जा रही है कि नहीं जा रही है, ठीक है। टेबल चेयर लेना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, छोटी छोटी चीज़ों पर भी। तो गाइज आज के इस सेशन में इतना ही। तो आपको आज का ये सेशन कैसा लगा प्लीज़ लाइक करके बताएं, ठीक है। मैं खाली इसी सेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे जो भी टीचर्स जो भी कंटेंट आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, आपके एंड से भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि आप अपना फीडबैक देके ये बताएं कि आपको वो कंटेंट रियली में हेल्प कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। तो आपको मैं मिलूँगा अब अपनी किसी नए टॉपिक पे, ठीक है। तो तब तक के लिए बाय। तो गाइज़ बेस्ट ऑफ लक आपके टेस्ट के लिए, कीप प्रैक्टिसिंग, कहीं पे प्रॉब्लम आती है आप मुझे पूछ सकते हैं, तो अगर मुझे ज़रूरत लगा, ठीक है, तो मैं आपको सेपरेट वीडियो और प्रोवाइड कर दूंगा। तो गाइज़ थैंक यू, बाय।